जय श्री राम, जय बजरंग बली। महाबली हनुमान जी, जिनके नाम से भय दूर हो जाता है। पवन पुत्र, अंजनी सुत, बचपन में सूर्य को फल समझकर निगलने वाले, जिन्होंने लंका जलाकर अधर्म को चुनौती दी और संजीवनी लाकर जीवन बचाया। भक्ति में शक्ति है और सेवा में ही सच्चा धर्म। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। जय श्री राम। जय हनुमान।